किन्ना सोना देश है मेरा, देश है मेरा, देश है मेरा, किन्ना सोना देश है मेरा, देश है मेरा, देश है मेरा, देश है मेरा। सुनहरी अंबर नीला हो, धरती सुनहरी अंबर नीला, हर मौसम रंगीला, ऐसा देश है मेरा हो, ऐसा देश है मेरा, ऐसा देश है मेरा, हाँ ऐसा देश है मेरा। बोले पपीहा कोयल गाए, पपीहा कोयल गाए, सावन घिर के आए, ऐसा देश है मेरा हो, ऐसा देश है मेरा, ऐसा देश है मेरा, हाँ ऐसा देश है मेरा। गेहूं के खेतों में कंघी जो करे हवाएं, रंग बिरंगी कितनी चुनरियां उड़ उड़ जाएं, पनघट पर पनहारन जब गगरी भरने आए, मधुर मधुर तानों में कहीं बंसी कोई बजाए, लसुन लो कदम कदम पे है मिल जानी, कदम कदम पे है मिल जानी, कोई प्रेम कहानी। जय लाल सवई तो झूले लाल। मैं सबने टीचर भावरन भेरन स्टाफ के सभी जन जी लख लख वादायन करे, जी तो लाल साई जो सो स्कूल आ तो सभी जन ताड़ी बजाइंदा ऐं लाल साईं दुनी हणंदा करे उथी वियो त सुठी थी वियो पंज मिंट खणी ए आयो लाल हल आयो लाल ओ जोतन वारो ओ पल्ले वारो असीर वारो ओ मुंबर वारो ओ घाट वारो ओ बाराणे वारो ओ संगत वारो ओ स्कूल वारो ओ बाबा वारो ए आयो लाल लाल आयो लाल ओ जेको चवंदो झूले लाल तंहिंजा ओ जेको चवंदो झूले लाल तंहिंजा थींदा ओ जेको चवंदो अमर लाल तंहिंजा थींदा ओ जेको चवंदो झूले लाल ए आयो लाल लाल आयो लाल लाल झूले लाल झूले लाल झूले लाल लाल झूले लाल झूले लाल झूले लाल लाल झूले लाल झूले लाल झूले लाल हे आयो लाल ओ झूले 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 लाल ओ झूले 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 लाल ओ जिंद पीर उडेरो लाल लाल साईं ओ जोतन वारो उड़ेरो लाल लाल साईं ओ जोतन वारो उड़ेरो लाल ओ मंदर वारो उड़ेरो लाल
चिक चिक। ओ झूले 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 लाल, ओ झूले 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 लाल, ए आयो लाल आल आयो लाल आल आयो लाल, ए आयो लाल सबै चो झूले लाल। A huge applause for Mahendra sir, Chanchlani sir, and guest of the occasion, dear all, non-stop clapping should be there. Chanchlani sir is always blessing us with his presence. We are so grateful to you, sir. Now to start the program, I welcome all the management members, the directors, and the heads of the institute, and request them to kindle the lamp and let us offer our gratitude and deep respect with folded hands to two immortal souls of this institute, Shri Premchand Tuniyaji, late Shri Premchand Tuniyaji, and Shri Bau Parsuramji. Let us offer our gratitude to them by kindling the light. I'll request all the management members, please come forward and let us honor the moment by lighting the lamp. Vijay
sir also. You all are requested, sir. Okay, let's fly the symbol of liberty, the balloons, the colorful, the tricolor balloons. Give a big clap for it. It symbolizes our liberty, our freedom. 1, 2, 3. Superb. All the management members, please take your seats. It's really a wonderful moment. Yeah. Now the time for reading preamble. Let me tell you everyone, now it has been made mandatory for all the educational institutions to read preamble. So I'll hand over the mic to Mrs. Thomas and you have to read after her. In fact, we all will read preamble along with her. So all the students be in the straight southern position and we'll read preamble together. I hand over mic to Mrs. Thomas. Hello. Good morning, everyone. Each and everyone present here, children, teachers, management members, everyone has to repeat with me the preamble of our constitution, which is now mandatory to all the schools and every government organization. So all of you, please repeat. Sab jan mere saath repeat karenge. We, the people of India, having solemnly resolved to constitute India into a sovereign socialist, secular democratic republic. And to secure to all its citizens justice, social, economic, and political liberty of thought, expression, belief, faith, and worship, equality of status, and of opportunity, and to promote among them all, fraternity, assurance the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation in our constitution assembly this 26th day of November 1949 do hereby enact and give to ourselves this constitution. Thank you. Thank you, Thomas teacher. Thank you all management members. Now, इस दिन के लिए वीरों ने अपना खून बहाया है जूम उठो देशवासियों रिपब्लिक डे फिर से आया है टू स्टार्ट द प्रोग्राम आई कॉल आवर लिटिल स्वीट किड्स ऑफ प्री प्राइमरी सेक्शन हु विल इनॉग्रेट द प्रोग्राम बाय अ प्रेयर बाय ऑफरिंग प्रेयर टू गॉड सो गिव अ बिग क्लैप एंड वेलकम ऑल लिटिल किड्स or pre-primary section. Om, wherever he is, with tabla, he has to please come. He has been called. Wherever he is, meet Aarti teacher. Subah Savere Lekar Tera Naam Prabhu Thank you.
performance. Now, after this, Daksh Ahuja from Senior KG is ready to present a very powerful and motivational speech. Dear audience, Daksh Ahuja is from Senior KG. Give a big clap for this little master of our family. Good morning, everybody. Present here, respected guests, principal, teachers, and all my lovely friends. My name is Daksh Ahuja, and I am from Senior KGB CBSE Board. At first, I would like to wish you all happy Republic Day. Today, we all have gathered here to celebrate the 71st Republic Day of India. Republic Day is celebrated on 26th January every year all over the country. It is a very important day for the people of India. It is also celebrated as the National Festival of India. On 26th January 1950, Constitution of India came into force. We all must respect the Constitution of India. India becomes independent in 1947. We all must respect our freedom and freedom fighters. Our great freedom fighters give many sacrifices so that our country become independent. We must learn and sing national anthem, Jana Gana Mana. We are celebrating Republic Day with lots of joy and happiness. With this, I would like to thank you one and all for this wonderful opportunity to express my opinions. Thank you. Jai Hind, Jai Bharat. Wow, so sweet, Daksh. After this, Drishti Patil, again from Senior KG, she is going to express herself in Marathi. So give a big clap to the sweet little girl of Senior KG, Miss Drishti Patil. Maje naav Drishti Patil, mi Senior KG shikte. Maje naav Drishti Patil, mi Senior KG shikte. Aaj mi tumcha samor prasatak dinabaddal don shabd bolnare. जे देशासाठी लढले ते अमर हुतात्मे झाले जे देशासाठी लढले ते अमर हुतात्मे झाले सोडले सर्व गद्दार सोडला सुखी संसार ज्योती गमासन जीवन जगले ते अमर हुतात्मे झाले ते अमर हुतात्मे झाले माझ्या मातृभूमीच्या स्वातंत्र्यासाठी आणि लोकसत्तेसाठी ज्यांनी ज्यांनी आपल्या प्राणाची आहुती दिली त्या स्वमान येत्यांना या दृष्टीचा कोटी कोटी प्रणाम इथे जमलेल्या त्या सर्वांना या मंगलमय दिनाच्या हार्दिक शुभेच्छा मित्रांनो आज इथे आपण काबर जमलेले आहोत आज 26 जानेवारी भारताचा प्रजासत्ताक दिन आपला भारत देश 15 ऑगस्ट 1947 रोजी स्वतंत्र झाला पण त्याची लोकशाही राज्यघटना 26 जानेवारी 1950 रोजी अंमलात आणली गेली भारत हे मोठे लोकशाही राज्य लोकशाही म्हणजे लोकांने लोकांसाठी निर्माण केलेले राज्य उत्सवती तिरंगांचा आभारी अर्थ सजरा नतमस्तक मी त्या सगळ्यांना ज्यांनी माझा भारत देश घडविला मित्रांनो आपला जन्म या स्वतंत्र भारतात झालाय चला तर मग आपल्या तिरंगी झेंड्याला अशा उंच मानाच्या शिखरावर नेऊ तिथे पहिल्या सगळ्यांचे हात सलामी द्यायला सरसावले पाहिजे जय हिंद जय भारत जय महाराष्ट्र व्हेरी स्वीट दृष्टी अगेन सीनियर केजी स्टुडंट हरम अँड वन्स अगेन मराठी स्पीच सो स्वीट स्टुडंट नमस्कार अध्यक्ष महाशय गुरुजन वर्ग आणि माझ्या मित्रमैत्रिणींनो मी आज तुम्हाला 26 जानेवारीबद्दल जी काय माहिती सांगणार आहे ते तुम्ही शांतपणे ऐकावी ही नम्र विनंती मित्रांनो तुम्हाला माहिती आहे का आपण 26 जानेवारी का साजरा करतात असं मी सांगतो जे देशासाठी लढले
ते अमर उतत में जाले सोडले सारे घरदार सोडला सुखी संसार ते अमर उतत में जाले जे देशासाठी लढले ते अमर उतत में जाले 26 जानेवारी हा दिवस आपण प्रजासत्ताक दिन म्हणून साजरा करतो आपला देश 15 ऑगस्ट 1947 रोजी स्वतंत्र झाला पण त्याची लोकशाही राज्यघटना 26 जानेवारी 1950 रोजी अंमलात आली आणि या घटनेचे शिल्पकार डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर. आता तुम्हाला प्रश्न पडला असेल की लोकशाही म्हणजे काय. मी सांगतो, लोकशाही म्हणजे लोकांचे लोकांनी लोकांसाठी चालवले राज्य. समजलं? म्हणून आपण 26 जानेवारी हा दिवस राष्ट्रीय सण म्हणून साजरा करतो. जगण्या शिकण्याचा अधिकार दिला मजला जाने आज संविधानाचा करत आदर करुणी मुजरा मानाचा त्यास करुणी मुजरा मानाचा त्यास. एवढे बोलून मी माझे भाषण संपवतो. जय महाराष्ट्र. धन्यवाद. Now next again from senior KG VN, but this time Hindi speech. So give a big clap to the senior KG student. Mera naam hai VN Ravi Singh. Main senior KG Jupiter class kaksha mein padhta hu. Main aaj 26 January ke bare mein batana chahta hu. Chandan sadar kumkum ki aastha pushpon ka prem शब्दों का समझन लेकर माँ सरस्वती को नमन करता हूँ और आप सभी को प्रणाम करता हूँ. आज 26 जनवरी को गणतंत्र दिवस मनाने के लिए उपस्थित हुए हैं. 15 अगस्त 1946 को हमारा भारत देश स्वतंत्र हुआ था और भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था. तब से हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं. गणतंत्र का अर्थ है देश की जनता को अपने नेताओं के लिए अपने नेताओं को चुनने का अधिकार. लेकिन स्वतंत्रता के बाद हमारे देश ने बहुत उन्नति की है पर आज भी हमारे देश ने आतंकवाद भ्रष्टाचार बेरोजगारी ऐसी समस्या को सुलझाने के लिए हम पूरा प्रयास करेंगे. देश को विश्व का बेहतरीन देश बनाने के लिए आज आपको मेरी आज के साथ आवाज़ मिलानी पड़ेगी और आतंकवाद को पतन होगा. दूध मांगोगे तो खींचेंगे कश्मीर मांगोगे तो चीतेंगे. जय हिंद जय भारत. ग्रेट डियर ऑडियंस, आवर लिटिल स्टूडेंट डजंट नीड एनीथिंग एल्स बट योर लिटिल लव एंड योर ह्यूज अप्लाउज. सो गिव अ बिग क्लैप फॉर आवर दीज स्मॉल स्मॉल किड्स. इंडिया, इट्स आवर इनक्रेडिबल इंडिया. Full of natural beauty, pure Ganga in its lap and Himalaya at its peak. So, to present a beautiful picture of India, I would request the 5th and 6th singing team to present the song Jahan Dal Dal Pe. Once he'll start singing, you will visualize our incredible India. Thank you.
means for every Indian, 26 Jan is the day of pride, because on this day our constitution was implemented, and it took 2 years, 11 months and 18 days to make the draft of Indian constitution. So let us feel proud over this day. And now I'll request our little girls who will express their love and affection through the song or the singing, Ai Watan Abad Rahe Tu. Give a big clap for these little students of our primary section, English medium. Vande Mataram, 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 Sujalam Sufalam Malayaj Shitalam Shashi Shyamalam Mataram Vande Sujalam Sufalam Malayaj Shitalam Shashi Shyamalam Mataram Vande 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 Mataram कीजिए इन छोटी छोटी बच्चियों के लिए जोरदार तालियां बजा दीजिए. नाउ द टाइम फॉर स्पीच अगेन द मोटिवेशनल स्पीच इज टू बी डिलीवर्ड बाय नाउ मोरे दीपिका प्राइमरी सेक्शन इंग्लिश स्पीच शी इज गोइंग टू डिलीवर. गिव अ बिग क्लैप फॉर दिस लिटिल गर्ल. शी इज मोरे दीपिका प्राइमरी सेक्शन.
teachers, honorable guests, and all my dear friends. My name is Deepika Dinesh More and I am from 4th B. Wish you all a very, very happy Republic Day. This year we are celebrating our 71st Republic Day. It is known that India became independent on 15 August 1947. But it took a while to write and implement the Indian Constitution, which finally came into the action on 26 January 1950. Since then, we celebrate 26 January as Republic Day. However, the history of India shows us another prime reason for the celebration of the Indian Republic Day on that particular day. Declaration of the Independence of India was promulgated by the Indian National Congress on 19 December 1929. Dissolving the Congress and Indian nationalists started fight for Purna Swaraj or complete self-rule independent against the British Empire. We also celebrate it to mark our first revolution against the British. It is a national holiday in India. Flags are hosted in all educational institutions and government offices. Thoughts, provoking speeches are delivered by students, teachers, chief guests. We are an Indians bold and free. We love our country. We salute our flag with love and pride and sing Jana Gana Mana standing side by side. Thank you for giving me a chance to speak some words on 26 January. Jai Hind, Jai Bharat. Great, a powerful speech. Now again, a very powerful and energetic speech is to be presented by Israni Jai, 8th English medium. Yes, give a clap for this master Israni Jai. He's going to present a very powerful speech. Hello. Just a minute. At this time, we are really grateful that along with the management, we have huge support from the police force also. I request PSI Patel sir to please come forward and join us in our Republic Day program. Savan Sahib, Kohli Sahib, Teli Sahib, Kharsan Sahib, please come forward and join with us. So have a clap for our that police who has supported us for conducting the entire program. Thank you. Welcome, sir. We are feeling great with your presence. Audience, need a huge applause. Give a big clap for this force who's always ready to be on and to support and protect and give us security. Good morning to management members, respected principals, teachers, my friends and other dignitaries on the dais. My name is Jaisani and I am studying in class 8T. Today we all have gathered here on a very special location of our nation called as Republic Day of India. Today we are here to celebrate the 71st Republic Day of our nation and I would like to express my views on the importance of this auspicious occasion. As you all know that our country got independence on 15th August 1947. From then onwards, we are celebrating it as Independence Day. But the fact is that India wasn't completely by Britishers by 1947. It took a while for our country to completely shift from sovereignty to democracy. And on 26 January 1950, our Constitution of India came into force and we celebrate this as Republic Day. Republic means the supreme power of the people living in the country and only the public has a right to vote their representatives as political leaders to lead the country in the right direction. So India has a republican country where we people elect president, prime minister, etc. The fundamental rights and the duties of the people have been laid down in the constitution and no one has to suffer because of caste, creed, color or race. And every citizen of India is equal in the eye of law. This is all under the leadership of those great souls that we could achieve the feat of largest democratic country in the world. Legends like Mahatma Gandhi, Pandit Jawaharlal Nehru are a few people who have shed their blood for the freedom we are enjoying today. They have struggled so that their future generations may live without struggle. No one can never forget the sacrifices on this great occasion. Let us remember them and salute them. Let us also remember Dr. Babasaheb Ambedkar's contribution in his writing the world's largest written constitution with 448 articles, 25 parts and 12 schedules.
This is because of them we could breathe and live peacefully. And it's our duty to make their sacrifice count. By being a responsible citizen of India, let us work hard for the empowerment of society. Let us pledge to keep our country clean and healthy. We will have freedom in mind, faith in words, pride in our heart, memories in our soul. So let's salute the nation. On this great occasion, let promise to our motherland that we will do everything to enrich our, preserve our heritage, our ethos and our treasures. Thanks to one and all for giving me this great opportunity to stand here and deliver my thoughts. Thank you. Jai Hind, Jai Bharat. Superb, Jay. Now next it is turn, singer Aditi from 6th standard. She's going to deliver a Hindi speech. Audience, here welcome this little girl, sing Aditi from 6th standard. मेरे आदरणीय मुख्य अतिथि प्रधानाध्यापक मुख्य अध्यापक मेरे आदरणीय सर और मैडम और मेरे सभी सहपाठियों को सुबह का नमस्कार हमारे गणतंत्र दिवस पर कुछ बोलने के लिए एक ऐसा महान अवसर देने के लिए मैं आपको धन्यवाद देना चाहूंगी मेरा नाम अदिति सिंह है और मैं छठवीं कक्षा में पढ़ती हूं आज जो बात मेरे दिल में है वो जुबान पर ला रही हूँ बस वो लोग जिन्होंने दी देश के लिए कुर्बानी उनकी याद में दो ही लाइनें सुना रही हूँ हर जंग जीते कई दुश्मने मारे चमकते रहेंगे जैसे चांद सितारे वो याद रहेंगे दिल में हमारे ए वतन को है सब जान से प्यारे दिल और जान किया कुर्बान खुद से ही बनाई अपनी पहचान शहीद हो गए वतन के खातिर उसी वजह से है मेरा भारत महान आज 26 जनवरी है हम सब लोग यहाँ पर गणतंत्र दिवस मनाने के लिए एकत्र हुए हैं हम सभी के लिए ये एक महान और शुभ अवसर है हमें एक दूसरे को बधाई देना चाहिए और अपने राष्ट्र के विकास और समृद्धि के लिए भगवान से दुआ करनी चाहिए हर वर्ष 26 जनवरी को भारत में हम गणतंत्र दिवस मनाते हैं क्योंकि इसी दिन भारत का संविधान लागू हुआ था हम लोग 1950 से ही लगातार भारत का गणतंत्र दिवस मना रहे हैं भारत एक लोकतांत्रिक देश है जहां देश के नेतृत्व के लिए अपने नेता को चुनने के लिए जनता अधिकृत है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद भारत के पहले राष्ट्रपति थे 1947 में ब्रिटिश शासन से जब से हमने स्वतंत्रता प्राप्त की है हमारे भारत ने बहुत विकास किया है और ताकतवर देशों में गिना जाने लगा है विकास के साथ ही कुछ कमियां भी खड़ी हुई हैं जैसे असमानता गरीबी बेरोजगारी भ्रष्टाचार अशिक्षा आदि अपने देश का विश्व का एक बेहतरीन देश बनाने के लिए और समाज के ऐसे समस्याओं को सुलझाने के लिए आज हमें प्रतिज्ञा लेने की जरूरत है आइए हम सब मिलकर प्रतिज्ञा लेते हैं कि आज से हम भारत के संविधान के अनुसार चलेंगे धन्यवाद जय हिंद जय भारत वेरी नाइस अदिति नाउ विद मराठी फ्लेवर यादव निधि फ्रॉम 5th स्टैंडर्ड गिव अ क्लैप टू यादव निधि शी इज गोइंग टू प्रेजेंट अ मराठी स्पीच आदरणीय मुख्य आदरणीय मैनेजमेंट सदस्य अध्यक्ष महोदय पूज्य गुरुजनवर्ग आदि विद्यार्थी मित्रांनो माझा नमस्कार मी माझा नाव निधि यादव आहे मी 5वी कक्षाची विद्यार्थी आहे आज मी तुम्हाला 26 जानेवारी प्रजासत्ताक दिन निमित्त चार शब्द सांगणार ते तुम्ही शांतचित्ताने ऐकून घ्यावे अशी माझी नम्र विनंती आहे देश विदित दंगाचा देशविदितता जपण्याला एकत्मेचा प्रजासत्ताक दिनचा रंगीत शुभेच्छा आज आपण येथे 26 जानेवारी प्रजासत्ताक दिन साजरा करण्यासाठी उपस्थित आहेत दरवर्षाचा 26 जानेवारी राष्ट्र दिन म्हणून पाळला जाते या दिवसाला गणराज्य दिन म्हटले जाते भारतला ब्रिटिश राजवटीपासून 15 ऑगस्ट 1947 रोजी स्वतंत्रता मिळाले या मागे भारताचा स्वतंत्रता व महात्मा गांधी यांच्या अहिंसा पद्धतीचा मोठा सहभाग आहे 29 ऑगस्ट 1947 रोजी डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर त्यांना अध्यक्षतेखाली भारताचा स्वतंत्रता कायमस्वरूपी तयार करण्यासाठी एक समिती नेमली गेली अंतिम मसुदा 26 नोव्हेंबर 1949 रोजीचा स्वीकारला लाहोर येथे झालेला
सव्वीस जानेवारी 1950 राज्य घटना अमलात आणण्यासाठी निवडला गेला. 26 जानेवारी घटना तयार होऊन सुद्धा म्हणून 26 जानेवारी प्रजासत्ताक दिन साजरा करण्यात येतो. आज आपल्या देशाला प्रजासत्ताक दिनाला 70 वर्ष पूर्ण झाले आणि आपण 71 वर्षात पदार्पण करत आहेत. महात्मा गांधी, पंडित नेहरू, डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर, वल्लभभाई पटेल, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, लाला लाजपत राय व अनेक थोर नेत्यांचे योगदान खूप मूल्यवान आहेत. केवळ त्यांचे संघर्ष व बलिदानाला आपण पूर्ण स्वराज प्राप्त केले आहेत. त्यामुळे असा हा थोर नेत्यांच्या संघर्षाला व बलिदानाला माझा कोटी कोटी प्रणाम. जय हिंद, जय भारत. धन्यवाद. Great, dear Nidhi. Now it's time for our Sindhi medium section, a Sindhi speech to be delivered by Pahuja Lavina, 9th standard. She is going to express herself in Sindhi. Adane aile mehmana, management members, principal sir, teachers, and munja pyara bhavane benana. Good morning. Munjo naalo Pahuja Lavina hi. मां हिन स्कूल में दर्जे 9th A सिंधी मीडियम में पढ़ंदी आहियां. तव्हां सभिनी खे 26 जनवरी जे हिन शुभ ॾींहं जूं लख लख वाधायूं. मां तव्हांजी शुक्रगुज़ार आहियां त तव्हां मूंखे हिन ख़ासि ॾींहं ते कुझु चवण जो मौक़ो ॾिनो आहे. भारत जे लाइ 26 जनवरी जो ॾींहुं सिर्फ़ु हिकु ख़ासि ॾींहुं न बल्कि फ़ख़्र ऐं सन्मान जो ॾींहुं पिणु आहे. हिन ॾींहं ते असांजे भारत जो संविधान अमल में आयो हो. इहो संविधान ठहण में काफ़ी वक़्तु लॻी वियो हो. डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद 26 जनवरी 1950 जे ॾींहं ते भारत जे पहिरें राष्ट्रपतिअ तौरु कसम खाधो हो. असांजे भारत खे आज़ादी ॾियण लाइ महात्मा गांधी, सरदार वल्लभ भाई पटेल, लाला लाजपत राय, भगत सिंह ऐं ॿियनि केतिरनि ई महान देशभक्तनि अंग्रेज़नि ख़िलाफ़ु लॻातार लड़ाई लड़ी हुई. असां पंहिंजे देश जे लाइ इन्हनि जी क़ुर्बानीनि खे कॾहिं बि न भुलिजी सघंदासीं. इन 26 जनवरी जे इन ख़ासि ॾींहं ते सॼे भारत में तिरंगो लहिरायो वेंदो आहे, राष्ट्रगीत ॻायो वेंदो आहे, झंडे सलामी कई वेंदी आहे ऐं 51 तोपनि जी सलामी पिणु कई वेंदी आहे. हिन ॾींहं ते स्कूलनि ऐं कॉलेजनि में तमामु फंक्शन्स ऐं प्रोग्राम पिणु कया वेंदा आहिनि. छवीह जनवरी जे ॾींहं ते अशोक चक्र जहिड़ा महत्वपूर्ण सन्मान पिणु ॾिना वेंदा आहिनि. हिन ॾींहं ते असांजी राष्ट्र सेना पिणु परेड मार्च ऐं पंहिंजी शक्ति प्रदर्शन पिणु कंदी आहे. अहिड़ीअ तरह इहो ॾींहुं सॼे भारत में चङीअ धूमधाम ऐं उत्साह सां मल्हायो वेंदो आहे. जय हिंद, वंदे मातरम. वेरी गुड. राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर दीज मार्वेलस एंड मोटिवेशनल स्पीचेस. नाउ डियर ऑडियंस, होल्ड योर ब्रेथ. As the senior students of this institution, that is college girls, are ready to express their love and affection for the motherland India. Give a big clap for these senior students of our institution. College girls, be ready for the dance performance. वतन नाबाद रहे तू, आबाद रहे तू. आयो रे शुभ दिन आयो रे, आयो रे शुभ दिन आयो रे.
जहां भी मेरी बुनियाद रहे तू वतन वतन मेरे आबाद रहे तू मैं जहां रहूं जहां मैं याद रहे तू है वतन मेरे वतन है वतन मेरे वतन express myself. Great, dear girls, keep it up. Unke hauslon ka bhuktan kya karega koi, unki shahadat ka karz desh par uddar hai, aap aur hum, isliye nishchint aur khushhal hain, kyunki seema par sainik shahadat ke liye tayyar hai. So now it's time for our most powerful and remarkable act of event, Military Act. Give a big clap for this Military Act. See, this is the last act for our program here on the ground. So teachers are requested to be there on the junction. Thank you.
झूलेलाल ट्रस्ट के प्रेसिडेंट पूजनीय भाऊ लीलाराम जी, मैनेजिंग कमेटी के हमारे मित्र और आए हुए सज्जनों, आज हमें बहुत खुशी हो रही है क्योंकि जिस प्रकार से हमारे स्कूल के टीचर्स और स्कूल के पदाधिकारियों ने जो चमत्कार दिखाया है वो सराहना योग्य है, उसका मैं बहुत हृदय से सत्कार करता हूँ। मित्रों, आज देश के अंदर ऐसे झूलेलाल स्कूल जैसे निर्माण होना चाहिए जिसमें मर्यादा डिसिप्लिन पहला दिखाया जाता है, माता पिता का आदर स्वभाव करना चाहिए। आज देश के अंदर चारों तरफ आप देखेंगे तो किस प्रकार से हमारे कुदरत के जो हमारे ऊपर हो रहा है
बर्फ पानी बरसात हमारे कितने जवान जो सरहद के ऊपर माँ के लाज बचाने के लिए शीश झुका करके खड़े हैं और मुझे दुख भी हो रहा है तो कितने हमारे जवान बर्फ के अंदर घुस गए हैं उसका शहादत हो गया है ये हम कभी उनका भूल नहीं सकते हैं। हमारे बच्चे बच्चे ये झूलेलाल स्कूल के बच्चे उनका माता पिता का आभार मानते हैं देश की सुरक्षा के लिए हमारे जो फौजी है वो सुरक्षा कायम करने के लिए कदम बाय कदम आगे बढ़ा रहे हैं और अंतरे हमारे देश के अंदर दूसरा जो हमारे सुरक्षा रखने वाले हैं वो है पुलिस आपने देखा होगा पराब होगा पुलिस ऑफिसर्स ड्यूटी करते करते 9, 10, 8 घंटा, 10 घंटा हार्ट अटैक हो जाती है तो भी निर्भय के साथ खड़ा रहते हैं क्योंकि हमारे नगर के अंदर देश के अंदर जो कुछ हो रहा है उसकी सुरक्षा उन लोगों के ऊपर है मेरे भाइयों मैं इन बच्चों का सत्कार करूंगा जो सवेरे से आकर के अब कहां तक जाते हैं वो प्रोग्राम आपके सामने होंगे मैं एक बात ज़रूर बोलूँगा झूलेलाल के ट्रस्ट के बारे में मैं पहले भाई बोल चुका हूँ किंतु मैनेजमेंट के अंदर जो कुछ अभी स्फूर्ति आ रही है उसके लिए मैं उसका धन्यवाद देता हूँ स्टूडेंट्स क्वाइट आज जो बच्चे हैं उनके लिए वीर बनो धीर बनो ज्ञानी गंभीर बनो वीर बनो धीर बनो ज्ञानी गंभीर बनो बिजली के तीर बनो आज देश को ललकार रहे हैं चीन पाकिस्तान जिसको हम लोगों ने अपनाया है आज वो हमें भड़का रहे हैं हमें सावधान है हम सावधान रहेंगे हम टक्कर खाएंगे झूलेलाल के आशीर्वाद से आज ये जो प्रोग्राम जाएंगे उसके लिए मैं समझता हूँ हमारे जो अध्यापक है वो ध्यान रखेंगे बच्चों के ऊपर जैसे डिसिप्लिन के अंदर हम लोग चलते हैं और समाज उल्हासनगर के समाज हमें देखते हैं आदर से हमें प्यार से झूलेलाल स्कूल के नाम से बोलते हैं तो मैं आज आभार मानता हूँ हमारे जो उल्हासनगर के पुलिस ऑफिसर्स आए हैं मैं उनको धन्यवाद देता हूँ वो भी हमारे सुरक्षा के लिए चलेंगे साथ में और इस प्रकार से हमारा प्रोग्राम आगे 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 बढ़ते जाएंगे मेरे साथ बोलेंगे वंदे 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 भारत माता की भारत माता की भारत माता की